Hey guys, welcome to Pakistani Family Reaction. मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे. मेरा नाम वजाद और मेरे साथ नदीम. अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाले अच्छी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहे. वीडियो का टाइटल है पाकिस्तानी क्रिकेटर्स फनी इंटरव्यू और उनकी फनी इंग्लिश. बिल्कुल वजाद सही बोला, इनकी जो इंग्लिश है ना वो कमाल की है. वो तो कमाल की. आप टांगे तोड़ते हैं इंग्लिश. वो तो तोड़ते हैं. अभी देखते हैं इन्होंने बीच में अपनी टांगे कौन कौन सी तोड़ी हैं. तो स्टार्ट करते हैं वीडियो. 3, 2, 1 एंड स्टार्ट. अभी देखेंगे तभी पता लगना है. ओ इंतजाम आ गया. दिस नथिंग इनसी. वेल डन अगेन. इट वाज अ नाइस टॉस टू विन. इट वाज अ कंफर्टेबल गेम इन द एंड फॉर यू. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. Yeah, I think it's 10 or 15% is we win the toss because later on maybe. अब अभी भी लड़का आ गया. Half in is not easy. English नहीं आती sir. Fast bowler, his ball is in the right length. अरे कहना क्या चाहते हो? But I think it's good game and credit goes to the boys. Is really played well, especially bowler. Boys is really well. Looking is 180, 190, but in the third time is. चिकता जा रहा है जैसे यार. Why na? पुटके ही मार रहा है. बॉलर्स बॉल रियली वेल, स्पेशली राणा इज बॉल वेल एंड लेटर ऑन इमरान फरहत. वाकई में कहना क्या चाह रहा है ये बोलना चाहिए. यू सिटिंग इन दैट डगआउट एंड यू वाचिंग इमरान नज़र इमरान फरहत किक ऑफ. यू मस्ट बी लविंग दैट. या इज डेफिनेटली इज आई थिंक इज एवरीबॉडी इज लविंग इट. यस यस यू आर. यस बिकॉज़ is playing big hits and is clean hitting and I think is everybody's love it. I am also. Okay, got a little bit close then you saw at the end, didn't you? Were you a little bit stressed towards the end? Yeah, definitely. It's a big game. Is when is Hyderabad bowlers ball really well and fielding well, especially fielding very well, and then one time is closer to the game and everybody is in some tension. You go away tomorrow, you go rest, come back, you won up. What a position to be in. Yeah, it's definitely we are confident that we will win second game, but as Hyderabad, this team is very good, is playing good games and it's not easy to win second game. And in the end, when the thing comes, you have to take it from your own mind. वही तो सरफराज हैं. ये रिकॉर्ड हो गई थी. सारे इंग्लिश के शेर भी आज पड़ा. सारे First few questions in English, then we move on to. Hi. Can you explain the difference? Sir, explain the difference. I mean, on Sunday you weren't very good. Today you're excellent. I think today was the difference was our bowling and fielding. Oh my God! That's English. To make them better, the fielding in particular. What did you concentrate on to make it better? I think actually we do not fielding. You know, we had a rain. Other day, so actually we do nothing. मेरे भाई अभी तक इंग्लिश नहीं आए. So that's why you know players are very boosted up for the yesterday meeting. So everything's right on the thing. सरफराज सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद के पाकिस्तान की टीम ने ये मैच जीता. आप क्या समझते हैं कि इसमें आपकी परफॉर्मेंस भी थी और अल्लाह का करम भी था. ये परसेंटेज कितनी थी? 50-50, 40-60? सर देखें मैं समझा नहीं सर आपका सवाल परसेंटेज के हवाले से. अबे ना तू इंग्लिश सही बोल रहा है ना तू उर्दू बोल रहा है. You played the left arm spinner today. How much was that based around Australia's top seven? Only one left hander there. Rest of them are right handers. How much was that based around that? Sorry, say again. Australia has 6 right handers in their top 7, and you played a left arm spinner. Was that the main reason you played a left arm spinner? I think so. It's just team plan. So I'm just not for talk for this because the captain and management decided. So I'm just playing as a player, not for team management. Abey Saleh. वही बता रहा हूँ कि actually I'm just already told you कि he just decided for management and captain, not for me. So. I think so it's a positive sign. So it's just a lot of right hand in Australian batsman. So one is a left hand spinner is just go to in a show the ability. So I think so इधर बंदा सर पकड़ के बैठ सकता है और क्या बंदा कर सकता है इधर.
Well, Umar, at once Australia was cruising towards victory when Finch and Maxwell were batting. Do you think in which moment or in which particular over the momentum shifted towards Pakistan? मतलब वो कौन सा मोमेंट था कि जो पाकिस्तान की तरफ शिफ्ट हुआ सब सोच में पड़ गया क्या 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 बोल रहा है आई थिंक सो इज अ मोमेंट फॉर गुली भाई बिकॉज गुड यॉर्कर सो गुड यॉर्कर सो अनबिलीवेबल यार कहाँ कहाँ क्या यार इंग्लिश ही तुम लोग सीख लो क्रिकेट खेल रहे हो चलो माना कि क्रिकेट में कोई लैंग्वेज नहीं होता लेकिन अब जो इंटरनेशनल रिपोर्टर्स होते हैं इंग्लिश वाले रिपोर्टर्स होते हैं उनसे बात करने की थोड़ी बहुत तो आनी चाहिए ना याद आप इंटरनेशनल क्रिकेट में जब कदम रखते हैं ना वो तो इंटरव्यू जब आप कोई मैच जीते हैं तो कैप्टन जाता है जब कोई भी खिलाड़ी जाता है वो तो आपसे इंग्लिश में सवाल करेगा और इन लोगों ने ऐसी टांगे इंग्लिश की तोड़ी है पहले तो इनसे इंजमामुल हक ने तोड़ी है फिर सरफराज ने तोड़ी है फिर उमर अकमल ने तोड़ी है और ऐसी ऐसी तोड़ी है कि बंदा जोड़ भी नहीं सकता बिल्कुल सही बोल रहे हो इंग्लिश नहीं सही सवाल समझ नहीं सकते ना आया वो क्या कह रहा है हाँ समझ ही नहीं रहा कि बोला क्या है तो इसका मैं जवाब क्या क्या दूं इंग्लिश और इंजी भाई भी अपने चलो वो उनको समझ आ रही लेकिन बोल क्या रहे थे वो उन्हीं को ही पता है कि वो क्या क्या रहे थे इधर हमें भी समझ नहीं आ रही कि वो क्या क्या रहे सही बोल रहे हो वाकई नहीं समझ आई और वो उसका सरफराज जब वो इसका ये बड़ा वर्ल्ड कप में बड़ा फेमस हुआ था आगे बैठे कहता है सारी इंग्लिश के हैं उन्होंने पीछे से कहा हाँ वो हैरान हो गया कि वो भाई इनको जवाब कहाँ से दूंगा और इसको नहीं पता था कि ये कैमरा ऑन है बिल्कुल अगर आपको तो सही बोल रहे हो अगर आपको इंग्लिश आती है ना आसानी से तो आप बोल सकते हैं जो आप दे सकते हैं अगर आपको इंग्लिश नहीं आती तो क्या समझ आएगी बिल्कुल और वो तो सरफराज के सामने भी सारे कैमरे खुले हुए थे और उसको जाके वो बात बोल दी और पूरे इंटरनेट पे वो लेट हो गई थी बात उसकी कि सारी इंग्लिश के अब इंग्लिश में कैसे बोलूंगा आती जो नहीं हाँ तो आती ही नहीं है ना असल मसला ये है असल मसला ये भाई इनको ना स्पेशली क्लासेस देनी चाहिए इंग्लिश की क्रिकेट कब नहीं लेता लेकिन इनको खिलाड़ी को इंटरनेशनल कदम रखता है उसको 5-6 महीने इंग्लिश सीखनी चाहिए इंटरनेशनल क्रिकेट में हर प्लेटफॉर्म पे बोलनी पड़ेगी बिल्कुल हर प्लेटफॉर्म में हर मुल्क में इंग्लिश बोली बिल्कुल इंग्लिश सबसे पहले है दुनिया के हर मुल्क में इंग्लिश ही है जो पहली जबान है सबसे ज्यादा बोलनी बोली जाने वाली जबान लोग गोली की तरह बोल रहे होते हमारे इंडिया वी गो टू फॉर बॉल एंड Boys really play world and पता नहीं क्या बोल रहे थे इधर हमें खुद समझ नहीं आ रही थी वो बोला क्या और इंडिया की वहां पे देख लो तो वो ऐसे बोलते हैं कि मैं कहता हूँ कि अंग्रेजी निकली इनसे वाक्य इसमें कोई शक नहीं क्यों लगता है इंडियंस का कि अंग्रेजी निकली इंडियन से इंग्लिश में आप सवाल करें ना इंडियन खिलाड़ी से आपको ऐसा जवाब देगा कि खड़क खड़क ना कोई उसकी लैंग्वेज उसमें तब्दीली आएगी ना कोई आएगी बड़े उधर क्या निजाम है कि इंग्लिश ज्यादा है बच्चा इंग्लिश सही कहा पापा तो यार आप लोग बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा तो बाय।